فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد. آج بتاريخ 25/4/2020 مطابق यकुम रमदान 1441 हिजरी। दिल की गहराइयों से आप तमाम का इस प्रोग्राम के अंदर खैर मकदम है, इस्तकबाल है, जो कि माह रमदान और उसके अहकाम और मसाइल पर मुश्तमिल है और ख़ास तौर से आज चूँकि पहला रमज़ान है इसलिए मैं अपने तमाम भाइयों से और वो तमाम हजरात जो इस प्रोग्राम से जुड़े हुए हैं मैं इस अजीम और बाबरकत महीने की आमद पर आप तमाम को मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ कि रब्बे करीम का कितना बड़ा करम और उसका कितना बड़ा फ़ज़ल और कितना अजीम एहसान है कि उसने इस अजीम शान बरकतों वाले महीने तक हमें पहुंचाया और अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह रमज़ान मुबारक की ये कीमती घड़ियां शुरू हो चुकी हैं। खैर के लम्हात हमारे दरमियान आ चुके हैं, सआदत की घड़ियां हमारे दरमियान से गुज़र रही हैं। खुशनसीब हैं वो लोग जिन्हें रब्बे करीम ने यह अजीम मौका दिया और वो इस अजीम मौके से फ़ायदा उठाते हुए दिन और रात के अवकात को आमाले सालिहा और इबादत मुबारका से इन्हें आबाद करने की कोशिशों में लगे हुए हैं, जुड़े हुए हैं। क़ुरान मजीद की तिलावत है, ज़िक्र व अज़कार के कलिमात हैं, सुबह सादिक से लेकर के ग़ुरूब आफ़ताब तक सियाम जैसी अज़ीम शान इबादत है, ईमानी माहौल है, रब्बे करीम के अल्ताफ और उसके अफजाल पूरी कायनात के अंदर, पूरी रूए ज़मीन के अंदर अल्हम्दुलिल्लाह नाजिल हो रहे हैं। सारे लोग उससे मुस्तफीद हो रहे हैं। रब्बे करीम हम तमाम को इन अज़ीम शान लम्हात को समझने, उसकी क़दर करने और सही माने में रमज़ान किसे कहते हैं उसे समझने, क़ुरान मजीद को रब्बे करीम ने इस अज़ीम महीने के लिए मुंतखब फरमा करके नाजिल फरमाया, हम उसकी हिकमतों को जानने के साथ साथ उसके तकाज़ों को अमली ज़िंदगी के अंदर लाने की कोशिशें भी करें, दुआएं भी करें,
رب کریم سے توفیق کے طالب بھی ہوں۔ اللہ رب العالمین ہم تمام کی ان محبوب ترین امیدوں کو اور ان تمام اچھی اور بھلی جو آرزوئیں ہیں اللہ رب العالمین انہیں پوری فرمائے، زیادہ سے زیادہ ہمیں خیر کے کاموں کو گھر بیٹھے بیٹھے زیادہ سے زیادہ ہمیں انہیں انجام دینے کی توفیق بخشے، آمین۔ پچھلا درس جو اس موضوع کی مناسبت سے ہوا تھا اس میں ہم نے کچھ ابتدائی باتیں صیام سے متعلق پیش کی تھی، جس میں صیام کا معنی اور مفہوم، اس کی فرضیت اور صیام کا حکم، آیا وہ فرض ہے یا فرض نہیں ہے، اور سب سے آخر میں کن لوگوں پر فرض ہے، اسی تعلق سے گفتگو کا سلسلہ جاری تھا کہ اللہ رب کی روزوں کو فرض کیا اور وہ لوگ جن پر یہ فریضہ اللہ رب العالمین کی طرف سے آیا ہوا ہے، چند اہم باتیں اگر موجود ہیں تو انہیں سمجھنا چاہیے کہ یہ ان خوش نصیب لوگوں میں سے ہیں جن پر یہ فرائض عائد ہو چکے ہیں، جن میں سے تین باتوں کا ذکر پچھلے درس میں کیا جا چکا ہے۔ کیا ہو تین باتیں؟ نمبر ایک، مسلم ہو، نمبر دو، عاقل ہو، نمبر تین، بالغ ہو۔ یہ تین باتیں پچھلے درس میں ذکر کی جا چکی ہیں، تین اور باقی ہیں، انہی کے تعلق سے آج کی یہ گفتگو انشاءاللہ شروع ہوگی۔ چوتھی جو شرط ہے فرضیت صیام کے لیے وہ ہے قادر ہونا، قادر ہونا کہ روزہ کس پر فرض ہے، وہ شخص جو روزہ رکھ سکتا ہے، روزہ رکھنے کی قدرت، روزہ رکھنے کی طاقت جنہیں اللہ رب العالمین نے دی ہوئی ہے، اگر روزہ رکھنے کی طاقت اور قوت ان کے اندر نہیں ہے تو ان پر روزہ فرض نہیں ہے۔ القدرہ علی الصیام، روزہ رکھنے کی قوت اور طاقت اگر کسی کے اندر پائی جاتی ہے تو اس شخص کے اوپر روزہ فرض ہے۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ ایسے بھی سماج کے اندر لوگ ہیں کہ جو روزہ رکھنے کی قدرت اپنے اندر نہیں پاتے ہیں، یعنی بالغ بھی ہیں، عاقل بھی ہیں، مسلمان بھی ہیں، لیکن ان کے اندر اتنی قوت نہیں، اتنی قدرت نہیں کہ وہ روزہ رکھ سکیں۔ یہ کون لوگ ہو سکتے ہیں؟ یہ کون لوگ ہو سکتے ہیں کہ جن کے اندر قدرت اور طاقت نہیں ہے؟ قرآن مجید کی آیات جو ابھی پڑھی گئی ہیں تو اس میں اللہ رب العالمین نے ذکر فرمایا فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيضًا أَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةٌ مِّنْ أَيَّامٍ أُخَرَ،
तो यहाँ दो किस्म के लोगों को इजाज़त दी जा रही है कि आप रोज़ा ना रखें, छोड़ दें रोज़ा, बाद में उस रोज़े की कज़ा कर लें। ये दो किस्म के लोग कौन कौन हैं? नंबर एक मरीज़, नंबर दो मुसाफिर। फमन कान मिनकुम मरीज़न अव अला सफ़र। तो दो किस्म के लोगों को इजाज़त है कि वो रोज़ा रखें, इजाज़त ने दो किस्म के लोगों को दी हुई है, मरीज़ को और मुसाफिर को। मरीज़ क्या सारे ही मरीज़ इसमें दाखिल हैं? बतौर मिसाल सर में दर्द है, मरीज़ है कि नहीं? उसको मरीज़ कहेंगे जिसके सर में दर्द हो, मरीज़ है। और पेट में दर्द हो वो भी मरीज़ है, और पैर में दर्द हो वो भी मरीज़ है, कान में दर्द हो वो भी मरीज़ है। तो अगर किसी के सर में दर्द है, कान में दर्द है, पेट में दर्द है, पैर में दर्द है, हाथ में दर्द है, तो मरीज़ तो है। तो जिसके भी दर्द शुरू हो जाए रोज़ा तोड़ बैठे, मैं क्यों रोज़ा नहीं रखा कि मैं मरीज़ हूँ। और क़ुरान ने कहा फ़मन कान मिनकुम मरीज़न अव अला सफ़रिन फ़इद्दतुन मिन अय्यामिन उखर, कि जो मरीज़ है वो रोज़ा ना रखे, बाद में रख ले। अच्छा, ये भी नहीं कि बड़ा मरीज़ है तो ना रखे, छोटा मरीज़ है तो रखे। मरीज़ है तो उसे इजाज़त है। तो क्या हर तरह के मरीज़ इसमें दाखिल हैं, या मरीज़ की कोई कैटेगरी है? ऐसा सोचना चाहिए कि क्या हर तरह के मरीज़ इसमें आते हैं? या मरीज़ की कोई हद है कि इस दर्जे का मर्ज है तो वो इसमें आएगा? कौन होगा मरीज़? इस ताल्लुक़ से जो अहम ज़ाबता है वो ये कि ऐसा मरज़ कि जिस मरज़ के साथ रोज़ा रखने की क़ुव्वत मरीज़ अपने अंदर ना पाए। ज़ाबता क्या है? ऐसा मरज़ कि जिस मरज़ के होते हुए मरीज़ अपने अंदर रोज़ा रखने की क़ुव्वत ना पाए। यानी दोनों चीज़ें इकट्ठी नहीं हो सकती, या तो ये या वो, तो वो मरीज़ रोज़ा नहीं रखेगा। ये माना कहाँ से निकल आया? ये माना कहाँ से आ गया कि वो मरीज़ कि जो मर्ज के होते हुए रोज़ा रखने पर कादिर ना हो, यानी अगर मर्ज है तो रोज़ा नहीं रख सकता, और अगर मर्ज ऐसा है कि रोज़ा रख सकता है थोड़ी सी परेशानी के साथ, क्योंकि मर्ज नाम ही है मशक्क़त का, थोड़ी सी परेशानी के साथ, तो अगर उसके साथ में सेटिंग हो सकती है, दोनों मिल करके वो पहुंच सकते हैं, तो वो यहाँ नहीं मुराद है। बल्कि जिसके साथ मरीज़ जिस मर्ज के होते हुए मरीज़ रोज़ा रखने पर कादिर ही ना हो, रोज़ा नहीं रख सकता, बुरा हाल है उसका, अब अगर पैर में दर्द है तो आप बिस्तर पर लेटे रहें, लेटे लेटे नमाज पढ़ें, पट्टी लगा लें, दर्द की जो चीज़ें वो कर लें, ना चले फिर। दर्द की टेसें, आपके खाना खाने से वो टेसें कम हो जाएंगी,
पानी पीने से टेंसे कम हो जाएंगे और दर्द कम हो जाएगा। गोया कि रोज़े से उसका कोई ताल्लुक नहीं है कि इंसान हर मर्ज के साथ साथ रोज़ा नहीं रख सकता। कुछ मर्ज ऐसे हैं कि उस मर्ज के होते हुए भी वो रोज़ा रख सकता है, यानी रोज़ा रखने पर कादिर है। तो अगर कादिर है तो उस पर फ़र्ज है, कादिर है तो फ़र्ज है। मर्ज के साथ कादिर है, मर्ज के बग़ैर कादिर है, उसको रोज़ा रखना है। ला युकल्लिफुल्लाहु नफ्सन इल्ला वुसअहा, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जो भी चीज़ें फ़र्ज़ की हैं तो वहाँ इस कैद को ज़िक्र किया है कि अगर तुम्हारे इस्तेतात में है, तुम्हारी कुदरत में है, तुम्हारी ताकत में है तो इसको कर लो। इदा अमरतुकुम बि अम्रिन फ़अतू मिन्हु मस्ततअतुम, जब मैं किसी काम के करने का हुक्म दूँ तो उस काम को अपनी इस्तेतात भर अंजाम दो। फ़अतू मिन्हु मस्ततअतुम, और यहाँ इसके इस्तेतात में है, इसके इस्तेतात में है। तो गोया कि यहाँ मर्ज से वो मर्ज मुराद है कि जिस मर्ज के होते हुए वो मरीज़ रोज़ा रखने पर कुदरत नहीं रखता। दोनों चीज़ें इकट्ठी नहीं हो सकती, न वो निढाल हो जाएगा, वो मरीज़ निढाल हो जाएगा उस मर्ज़ के होते हुए, तो वहाँ उसको इजाज़त है। अब रोज़ा तोड़ दो, रोज़ा मत रखो। लेकिन दोबारा वो उसकी कज़ा करेगा कि नहीं करेगा? दोबारा उसकी कज़ा करेगा कि नहीं? चलो रोज़ा छोड़ दिया उसने, क्योंकि उसे मर्ज के साथ साथ रोज़ा रखना उसके बस में नहीं था, उसकी हालत डाउन हो जा रही है और मशक्क़त में, मशक्क़त जो उसके लिए परेशान कुन है उसमें वो चला जा रहा है, वो बढ़ता जा रहा है, तो रोज़ा उसने छोड़ दिया। लेकिन क्या रोज़ा छोड़ देने का ये माना है कि आने वाली ज़िंदगी में वो रोज़ा रखेगा कि नहीं रखेगा, कज़ा करेगा कि नहीं करेगा? मर्ज़ की वजह से छोड़ दिया, लेकिन बाद में उसकी कज़ा करेगा कि नहीं करेगा? करेगा। हाँ, जब सेहत याब हो जाए तो कज़ा करेगा। मसले में तफसील है, मसले में तफसील है। ऐसा भी नहीं कह सकते कि नहीं करेगा, ऐसा भी नहीं कह सकते कि करेगा, दोनों सही नहीं है। क्या तफसील है? मरीज़ की दो शक्लें हैं, मरीज़ दो तरह के होते हैं। एक वो मरीज़ जिसका मर्ज उसके साथ जुड़ा हुआ है, हट ही नहीं रहा है, मर्ज मरीज़ के साथ जुड़ चुका है, अब वो उसकी ज़िंदगी के साथ साए की तरह से लगा हुआ है। एक मर्ज़ तो ये है कि मरीज़ के आने वाले दिन ऐसे नहीं हैं कि ये मर्ज़ दूर हो जाए और उन दिनों के अंदर वो रोज़ा रख ले, एक मरीज़ तो वो है। इसकी कोई मिसाल? जैसे शुगर का मरीज, सरतान, क्या बोलते हैं उसको, कैंसर, कैंसर का मरीज, और इस तरह से और भी बहुत सारी बीमारियां हैं कि वो एक बार मर्ज किसी के साथ लग जाए तो वो मर्ज उसकी ज़िंदगी के साथ हो जाता है, चलता रहता है। तो आने वाले दिनों में गालिब कि इस इंसान का ये मर्ज उसके साथ ज़्यादा नहीं होगा तो कम नहीं हो सकता, ख़त्म नहीं हो सकता। तो अगर उस मर्ज के साथ वो रोज़ा रखने पर कादिर नहीं है, अपने अंदर उतनी कुव्वत नहीं पा रहा है कि उस कुव्वत को लेकर के उस रोज़े को रख सके, ये इबादत कर सके,
तो वो शख्स रोज़ा छोड़ देगा और बाद में उसकी कज़ा नहीं करेगा, बाद में उसकी कज़ा नहीं करेगा। भाई अभी वो नहीं रख सका और ये मर्ज उसके साथ जुड़ा हुआ है, ये कुव्वत उसके साथ जैसे आज नहीं है ऐसे आने वाले दिनों में भी नहीं है, बल्कि आने वाले दिनों में उसकी हालत और ज़्यादा डाउन हो सकती है, उससे अच्छी नहीं हो सकती। तो आज अगर अल्लाह रब्बुल आलमीन ने हमें इजाज़त दे दिया, माफ़ कर दिया है, तो आने वाले दिनों में भी हमारे लिए वो माफ़ है। अलबत्ता अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा के फतवे की रोशनी में ऐसा शख्स जो रोज़ा नहीं रख सकता बुढ़ापे की वजह से, वो भी मर्ज़ की एक किस्म है कि जिसे मर्ज़ इंसान को कमज़ोर कर देती है, वो उम्र के ऐसे मरहले में जा चुका है कि उसकी वजह से वो इतना कमज़ोर और निढाल हो चुका है कि उसके साथ साथ वो रोज़ा नहीं रख सकता बूढ़ा आदमी। आने वाले दिनों में उसका बुढ़ापा बढ़ेगा, कम नहीं होगा, तो वो शख्स रोज़ा नहीं रखेगा, लेकिन बाद में उसकी कज़ा करेगा नहीं, बाद में भी उसकी कज़ा नहीं है। लेकिन इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा ने फतवा दिया कि जो शख्स रमज़ान का रोज़ा रखने पर कादिर नहीं है, वो बूढ़ा मर्द हो और बूढ़ा औरत, तो बाद में क्या करेंगे, एक मिस्कीन को हर रोज़ के बदले में खाना खिलाएंगे। जैसे आयत करीमा आपने पढ़ी, हाँ, फमन कान मिनकुम मरीदन अव अला सफरिन फ़इद्दतुम मिन अय्यामिन उखर वअला अल्लज़ीना युतीकूनहु फिदयतुन तआमु मिस्कीन, फिदयतुन तआमु मिस्कीन, एक मिस्कीन का खाना खिलाएं। तो कहा यह हुक्म बाकी है, एक मिस्कीन को खाना खिलाने वाला उस शख्स के लिए जो रोज़ा रखने पर कादिर नहीं है। पहले ये हुक्म आया हुआ था इस्लाम में कि आप चाहें तो रोज़ा रखें और चाहें तो एक मिस्कीन को खाना खिलाएं। जो रोज़ा रखने की ताकत रखते हैं उन्हें ये इख्तियार था, चाहे तो आप रोज़ा रखें और चाहे तो खाना खिलाएं। तो ये इख्तियार जो शुरू इस्लाम में आया हुआ था, अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा फरमाते हैं कि खाना खिलाने वाला जो हुक्म था और जो इबादत थी वो बाकी है, ख़त्म नहीं हुआ, लेकिन उन लोगों के हक़ में बाकी है जो रोज़ा रखने पर कादिर नहीं है। लेकिन जो रोज़ा रखने पर कादिर हो रोज़ा ही रखेंगे, वो खाना नहीं खिलाएंगे, ये बाद का हुक्म है। पहले का हुक्म में इख्तियार था, चाहें तो आप रोज़ा रखें और चाहें तो एक मिस्कीन को खाना खिलाएं। लेकिन ये इख्तियार अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ख़त्म कर दिया और हर उस शख्स पर रोज़ा रखना फ़र्ज़ करार दे दिया कि जो रोज़ा रखने पर कादिर हो। रोज़े के अय्याम उपा चुका है और रोज़ा रखने पर कादिर है तो उस शख्स को रोज़ा रखना है, फलियसुम, उसे क्या करना है, रोज़ा रखना है, वो रोज़ा रखेगा। तो इस एतबार से बूढ़ा मर्द और बूढ़ी औरत अगर उम्र के ऐसे मरहले में पहुंच जाएं कि जिसमें उनके इतनी कुव्वत अब नहीं है कि वो दिन भर भूखे और प्यासे रह सकें, जिस्म में इतनी ताकत नहीं है कि वो बर्दाश्त करें भूख को प्यास को सुबह सादिक से लेकर के ग़ुरूब आफ्ताब तक, इतना बर्दाश्त कर ले जाएं, उनके अंदर इतनी ताकत नहीं है, इतना बुढ़ापा आ गया है। अभी कोई पूछे कि किसको बूढ़ा कहेंगे, 40 साल को पहुंच जाए तो बूढ़ा है, 50 साल का पहुंच जाए तो बूढ़ा है, 60 साल का पहुँच जाए तो बूढ़ा है, 70 साल का पहुँच जाए, कौन सा, कुछ तो बताइए किस बूढ़े के लिए ये हुक्म है। क्या कहा जाएगा उसके जवाब में,
कि वो बूढ़ा कि जो अपने मर्द हो या औरत जो अपने अंदर इतनी कुव्वत और ताकत ना पाए, कि कौन सी कुव्वत, सुबह सादिक से लेकर के ग़ुरूब आफ्ताब के बीच में भूखा और प्यासा रह जाना, उस इंसान के जिस्म के अंदर जो ताकत है वो उसे बर्दाश्त नहीं कर पा रहे, उतनी ताकत काफ़ी नहीं है। ऐसा शख्स उम्र के किसी भी मरहले में हो, उम्र के किसी भी मरहले में हो, ज़रूरी नहीं है कि कोई 60 साल का पहुँचे, 70 साल का पहुँचे तब जा कर के उसको कहा जाए कि भाई अब आप छोड़ दीजिए रोज़ा रखना, अब आप बूढ़े हो गए। वो 80 साल का भी पहुँच गया है, 90 साल का भी पहुँच गया और उसके अंदर क़ुव्वत और ताकत है, वो रख सकता है इस बुढ़ापे में भी रोज़ा, इसके इतनी ताकत अल्लाह ने उसे दे रखी है तो रोज़ा रखेगा, फ़र्ज़ है उसके ऊपर। रोज़ा रखने की ताकत अगर है, फ़अतू मिन्हु मस्तताअतुम, जितनी ताकत है तुम्हारे अंदर उतनी ताकत भर रब्बे करीम की तरफ से आए हुए फ़राइज़ को अदा करनी, छोड़ने की इजाज़त नहीं है। और अगर वो 10 साल का है, 20 साल का है, 30 साल का है, 10 साल तो खैर अभी बच्चा है, फ़र्ज़ होने के बाद कोई भी उम्र हो, जवानी की उम्र हो या बुढ़ापे की उम्र हो, लेकिन जिस्म के अंदर इतनी ताकत है ही नहीं, जिस्म के अंदर इतनी ताकत है ही नहीं कि वो रोज़े को बर्दाश्त कर सके, भूखा और प्यासा दिन भर रह सके, तो रोज़ा रखेगा वो है? नहीं रखेगा। बाद में सही कह रहे हैं, बाद में नहीं रखेगा, सही है। हाँ, बाद में इस्तेआत है तो रखेगा, इसलिए कि अभी मैंने जो मिसाल दिया है बूढ़े से हट करके मिसाल दिया है, बूढ़ा आने वाले दिनों में मज़ीद बूढ़ा होगा, और ये जो जवान है जो बुढ़ापे के, ये कमज़ोरी की वजह से, ये शख्स कमज़ोर और लागर हो चुका है, उसको बीमारी नहीं है, बीमारी जा चुकी है, लेकिन इतना लागर और कमज़ोर हो चुका है कि वो रोज़ा नहीं रख सकता, तो हम मरीज़ तो नहीं कहेंगे उसको, क्योंकि बीमारी ख़त्म हो चुकी है, लेकिन जिस्म के अंदर इतनी ताकत नहीं है कि वो रोज़े को बर्दाश्त कर सके, रोज़ा रखेगा वो लागर आदमी? बिल्कुल डुग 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 डुग, ऐसा शख्स रोज़ा नहीं रखेगा। कब रखेगा वो रोज़ा? जब उसके जिस्म के अंदर इतनी कुव्वत आ जाए कि अब वो रोज़ा रख सकता है, तो बाद में रोज़ा रख लेगा। लेकिन अगर आने वाले दिनों में भी उसकी यही कैफियत बरकरार रही, अगर नहीं ठीक, क्योंकि अभी उसकी जवानी के अय्याम चल रहे हैं, उम्मीद तो है, तो क्या रोज़ा आने वाले दिनों के अंदर रखेगा कि नहीं रखेगा? अगर जिस्म के अंदर इतनी कुव्वत आ गई कि जिस्म बर्दाश्त कर ले रहा है रोज़े को सुबह से शाम तक, इतनी कुव्वत आ गई है तो रोज़ा रखना फ़र्ज़ है उसके ऊपर, उसकी कज़ा कर लेगा। लेकिन आने वाले दिनों में भी अगर ऐसा वो नहीं कर सकता, क्या करेगा फिर वो? मिसाल के तौर पर इस साल का मामला है, एक शख्स के साथ ऐसे मामला हुआ, वो कमज़ोर सा है, तो चलो ठीक है आप मत रखो, तो अगले साल उससे कहेंगे तो कहा वही शक्ल अब भी है, कुछ फ़र्क नहीं हुआ, कमज़ोरी अगर बड़ी नहीं है तो कुछ घटी भी नहीं, तो अगले साल क्या कहेंगे उसको? आने वाले साल में क्या कहेंगे, रोज़ा रखे कि ना रखे? नहीं रखेगा। कज़ा करना तो बहुत दूर की बात है, आने वाले साल में भी रोज़ा नहीं रखेगा। इसी तरह से आप देखते जाएं, तो ये जो साल पे साल वो गुजार रहा है, इसकी कज़ा कब करेगा वो? कब कज़ा करेगा? कज़ा की भी तो सोचनी है। इसका हुक्म बूढ़े जैसा नहीं होगा कि वो बूढ़ा दिन ब दिन बूढ़ा होता जा रहा है, ये तो भी जवानी की उसमें है, मरहले में है। तो जिसके बारे में ज़ाबता ये है कि जिसके बारे में ये उम्मीद हो कि आने वाले दिनों में वो ठीक हो सकता है, उसकी क़ुव्वत आ सकती है, जो जवानी की क़ुव्वत होती है,
ये वापस आ सकती है, वो शख्स रोज़ा नहीं रखेगा और कज़ा की उम्मीद में वो अपने दिन और अय्याम गुजारता रहेगा कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसे सेहत से नवाजा, कुव्वत से नवाजा, तो आने वाले दिनों के अंदर इंशाअल्लाह वो रोज़ा रखेगा। लेकिन आने वाले दिनों में भी रोज़ा नहीं रख सका, एक साल गुजरा, दो साल गुजरा, तीन साल गुजरा, चार साल गुजरा, पाँचवें साल में मर गए, अल्लाह न करे, ऐसा हो सकता है कि नहीं? हो सकता है। तो उसने ना रोज़ा रखा ना कज़ा किया। और तीसरा उसके अंदर जो मसला था, बूढ़े शख्स के बारे में अभी जैसे इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा का फतवा था कि वो हर रोज़ के बदले में क्या करे, खाना खिला दिया करे एक मिस्कीन को। बूढ़ा आदमी को तो कन्फर्म है कि आने वाले दिनों में वो मज़ीद बुढ़ापे की तरफ जाएगा, तो उम्मीद तो नहीं है कि वो जवानी में आएगा, तो उसको क्या करना है, हर रोज़ के बदले में एक मिस्कीन को खाना खिला देना है। लेकिन वो शख्स जो जवानी के अय्याम में बूढ़े जैसा हो गया है, तो वो मिस्कीन को खाना नहीं खिलाएगा। क्यों? उम्मीद है, उम्मीद है कज़ा की। फ़ैद्दतु मिन अय्यामिन उखर, इजाज़त दे दी गई है, बाद में आप उसको कज़ा कर लें। तो इस उम्मीद पर वो इंतज़ार करेगा, और उम्मीद के साथ साथ यानी रब की तरफ से इजाज़त मिली हुई है, और इससे पहले कि वो खैर के अय्याम उसकी ज़िंदगी में आएँ और वो कज़ा करे, इससे पहले अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसे अपने पास बुला लिया। तो ना रोज़ा रखा, ना उसकी कज़ा किया, और ना ही उतने दिनों तक उसने खाना खिलाया, क्योंकि खाना खिलाना कब है, जब ना उम्मीद ही हो कि रोज़ा रखना अब हमारे लिए मुमकिन नहीं है, आने वाले दिन हमारे आज की हालत से ज़्यादा ही डाउन हो सकते हैं, इससे बेहतर नहीं हो सकते। तो अगर ये सिचुएशन है तो ऐसा शख्स, उसके लिए सारी चीज़ें माफ़ हो जाएंगी, कज़ा का भी मसला नहीं होगा और मिस्कीन के खिलाने का भी मसला नहीं होगा। मिस्कीन के खिलाने का मसला किन के लिए है, जो बुढ़ापे की वजह से, जो बुढ़ापे की वजह से अपने अंदर क़ुव्वत और ताकत नहीं पा रहे हैं, आने वाले दिन उनके बुढ़ापे के और ही ज़्यादा डाउन होंगे, ना कि उसके अंदर बेहतरी आने की उम्मीद है। ऐसा शख्स हर रोज़ के बदले में खाना खिलाता रहेगा। और वो शख्स जिनकी हालत इस बूढ़े जैसी हो जाए, वो लोग भी एक मिस्किन को खाना खिलाएंगे, कौन हो सकता है जिनकी हालत बूढ़े जैसी हो जाए, बूढ़ा तो नहीं है वो, लेकिन उनकी अपनी हालत बूढ़े जैसी हालत हो जाए, वो भी हर रोज़ के बदले में क्या खिलाएंगे, एक मिस्किन को खाना। जैसे कि मरीज़ जिनकी अभी मैंने मिसाल लिया, जिनका मर्ज मुसलसल हो, कम होने का नाम ना ले रहा हो, ज़िंदगी के साथ वो जुड़ चुका है, और आने वाले दिनों में ये मर्ज़ बढ़ रहा है, घट नहीं रहा है, उसको मज़ीद कमज़ोरी की तरफ ही ले जा रहा है पेशेंट को, और बज़ाहिर डॉक्टरों की रिपोर्ट और ख़ुद अपने तजर्बे से ये चीज़ समझ में आती है कि आने वाले दिनों में कमज़ोरी हमारी बढ़ती जा रही है। हम इस साल बमुश्किल तमाम चंद दिन का रोज़ा रख सके हैं, आने वाले साल में हम एक दिन का भी रोज़ा नहीं रख सके, और इस तरह से उसका तजर्बा यह बताता है कि दो चार साल जो हमारा पीछे का गुज़रा, ये बता रहा है कि हमारी तबीयत दिन ब दिन डाउन होती जा रही इस मर्ज़ की वजह से, और ये मर्ज़ हमसे दूर नहीं हो रहा है। वो शख्स क्या करेगा, रोज़ा रखेगा? रोज़ा रखने की तो ताकत ही नहीं उसके अंदर, तो रोज़ा नहीं रखेगा वो शख्स। अब वो बीमारी का जो भी नाम हो, मैंने बतौर मिसाल दो बीमारियों का नाम मैंने ज़िक्र किया, जैसा कि आमतौर पर डॉक्टर लोग कहते हैं कि जिसको शुगर या कैंसर वगैरह की बीमारी हो, तो वो शायद ही उसकी ज़िंदगी से रुखसत हो, उसकी ज़िंदगी के साथ वो लगी रहती है। और मज़ीद जिस्म के आज़ा के अंदर कमज़ोरी आती रहती है,
कमज़ोरी बढ़ती रहती है। तो अगर ये शक्ल किसी की बन जाए कि उसकी ज़िंदगी में ऐसा मर्ज़ आ गया है कि जो मर्ज़ उसकी साथ लगी हुई है ख़त्म नहीं हो रही है, 9-10 के फ़र्क के साथ में चलती रहती है, और उस मर्ज़ के होते हुए वो रोज़ा रखने पर कादिर नहीं है, इतनी कुव्वत नहीं कि वो पूरे दिन वो भूखे और प्यासे गुजार सके, वो जानता है, उसका रब जानता है। जिसके अंदर ये कैफियत हो वो मरीज़ रोज़ा नहीं रखेगा, और हर रोज़ के बदले में वो क्या खिलाएगा, एक मिस्कीन को खाना खिलाएगा हर रोज़ के बदले में, क्योंकि इसका हुक्म उस बूढ़े मर्द और बूढ़ी औरत जैसा है कि जो बुढ़ापे की वजह से रोज़ा रखने पर कादिर नहीं है, और बुढ़ापा आने वाले दिनों में बढ़ रहा है, घट नहीं रहा है, कम नहीं हो रहा है। तो इसलिए जो हुक्म उस बूढ़े मर्द और बूढ़ी औरत के लिए है वही हुक्म ऐसे मरीज़ का है, गरचे वो जवानी के अय्याम से ही क्यों ना गुज़र रहा हो, गरचे वो जवानी के मरहले ही से क्यों ना गुज़र रहा हो, और उस बीमारी की वजह से उसका ये हाल हो गया हो, और बीमारी जाने का नाम ना ले रही हो बल्कि उसकी ज़िंदगी के साथ जुड़ी हुई है। तो ऐसा शख्स रमज़ान का रोज़ा रखेगा कि नहीं, नहीं रख पाएगा, और क़ज़ा करेगा, क़ज़ा भी नहीं कर पाएगा। तो दूसरे लोग, रिश्तेदार लोग मदद करें उसकी, अभी जवान आदमी है उसकी मदद कर दें, यहाँ मदद का कोई मामला नहीं। वहाँ इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा के फतवे की रोशनी में अगर एक मिस्कीन का खाना हर रोज़ के बदले में उसे खिला दें तो कोई हरज की बात नहीं, और ये कायम मुकाम उसके रोज़े के हैं। मिस्कीन को खाना खिलाने की शक्ल क्या बनेगी, मिस्कीन को खाना खिला दिए, कैसे खिलाएंगे मिस्कीन को खाना। एक रिवायत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लिकुल मिस्कीन निसु साया, लिकुल मिस्कीन निसु साया, हर मिस्कीन को आधा सा दे दें। जो गल्ला, जो खाना आप तनावल करते हैं तो आधा सा उसको दे दें। आधा सा कितना होता है, तकरीबन 1.25 किलो 1.5 किलो के अंदर, इतना आप दे दें। पहले दौर में खाने के मामले में बड़ी सादगी का सिलसिला था, और रोटी के लिए या चावल के लिए कोई चीज़ मिल गई तो समझिए कि उसे पूरा खाना मैसर आ चुका है। पर आज के दौर में लोगों के यहाँ इसके साथ साथ सालन के तौर पर कोई ना कोई चीज़ मतलूब होती है। तो अगर उस इंसान के बस में हो कि चावल के साथ साथ सालन के लिए जैसे आलू है, दाल है, इस तरह की कोई चीज़ अगर दे सकता है तो वो मुकम्मल खाना होगा। तो आधा सा दे, लेकिन उसमें से अगर कुछ कम करके और दाल या इस तरह की कोई चीज़ अगर दे देता है, आधा सा दोनों मिला करके पूरा कर दे तो भरपूर एक खाना, एक अच्छा खाना उस इंसान का, मिस्कीन का हो सकता है। ये तो हो गया अनाज की शक्ल में खाना खिलाना, आधा सा कम से कम यानी 1.5 किलो के मुसावी दोनों को मिला करके, दोनों जिन्स को मिला करके, चावल और दाल दोनों मिला करके या रोटी और सब्ज़ी दोनों मिला करके इंसान दे दे 1.5 किलो के आसपास में, वो कैसा भी इंसान है उसका पेट इंशाल्लाह भर जाएगा, भर पेट वो खाना खा लेगा। ये तो हो गया अनाज की शक्ल में किसी को गल्ला देना। दूसरी शक्ल इसकी ये है कि ख़ुद तैयार कर लें आप खाना और उसे खिला दें, घर में तैयार करें या होटल में तैयार खाना है और किसी को ले जा करके वहाँ पे आप खिला दें होटल के अंदर। इसकी दो शक्ल है, तैयार खाना खिलाने की दो शक्ल है।
एक तो हो गया खड़ा खाना जिसकी शक्ल मैंने जिक्र किया आधा सा, और दूसरा है तैयार खाना आप किसी मिस्कीन को हाजतमंद को आप खिला दें, उसकी दो शक्ल। एक शक्ल यह है कि हर रोज़ आप खिलाएं उसको, हर रोज़ खिलाएं, हर रोज़ के बदले में हर रोज़ एक मिस्कीन को आप खाना खिला दें, चाहे घर में खिला दें, होटल में खिला दें, और आजकल ढाबे भी चलते हैं तो ढाबे पर खिला दें, कहीं भी खिला दें, आपकी जैसी पहुंच है, आप जैसा कर सकते हैं वैसा कर लें, ये सारी शक्लें उसमें आ जाएंगे, दाखिल होंगे। और दूसरी शक्ल ये है कि आप मुकम्मल महीने का एक ही बार में खिला दें, इस 29 तारीख को, 30 तारीख को जो कि आखिरी दिन है, सारे लोगों को बुला लें, 30 लोगों को एक साथ बुला लें, 30 मिस्कीनों को, और आप होटल में उनको बिठा दें, 30 लोगों के खाने का ऑर्डर दे दें और उन्हें खिला दें, या घर में बना लें और 30 लोगों को एक साथ में आप उनको खिला दें, ये भी एक शक्ल है खाना खिलाने की, एक शक्ल ये भी है। तो इनमें से जो मयस्सर हो, जो आसान हो हर एक के लिए, वो रास्ता वो अपना सकता है, इसमें कोई हर्ज की बात। यहाँ खाना खिलाने की बात कही जा रही है, शक्ल चेंज हो सकती है हर दौर के एतबार से, जो भी शक्ल हो मिस्कीन को खाना दें हर रोज़ के बदले में, एक वक्त का खाना, एक वक्त का खाना दें। एक तो ये था, दूसरा मसला इसके अंदर, जैसे मर्ज की वजह से कुदरत नहीं है, ताकत नहीं है उसको, तो इसके अंदर ये आता है कि मर्ज़ की जो दूसरी शक्ल है, ये तो मर्ज़ की पहली शक्ल थी, पहली शक्ल क्या थी, हाँ मर्ज हो दाइम मुस्तमिर, कि उसका मर्ज ये मुसलसल उसके साथ जुड़ा हुआ है, उसके अंदर इस्तिमरारियत पाई जा रही है हमेशगी, बज़ाहिर ऐसा लग रहा है कि वो उसकी ज़िंदगी के साथ है। ये तो मर्ज़ की एक शक्ल हुई। मर्ज़ की एक शक्ल और है कि वक्ती मर्ज़ हो, वक्ती तौर पर, वक्ती तौर पर बीमारी किसी की ज़िंदगी में आई हो, एक दिन के लिए, दो दिन के लिए, एक हफ्ते के लिए, 10 दिन के लिए, एक महीने के लिए, 2 महीने के लिए, वक्ती तौर पर किसी की ज़िंदगी में मर्ज़ आई हो, हमेशा हमेशा का वो मरीज़ नहीं है, बल्कि उसका मर्ज़ ये तारे है और वक्ती है, कि जिसके ख़त्म हो जाने की उम्मीद है, जिस बीमारी से शिफा पाने की उम्मीद है, बुखार आ गया है, उम्मीद है ना कि इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा, सर्दी ज़ुकाम है, उम्मीद है ना इंशाल्लाह अल्लाह रब्बुल आलमीन सेहत देगा, हैं छींक आ रही है, मैं आज का छींक तो बहुत ख़तरनाक है, आजकल अगर किसी को ज़्यादा छींक आएगी तो शुभा है कि कहीं उसको ये बीमारी ना हो जो चल रही है आजकल। तो इसमें ख़तरा हो जाता है कि कहीं ये इस बीमारी का वो मुकदमा ना हो कि उस इंसान को कोई वायरस लग गया है और उसकी वजह से उसे छींक आ रही है बार बार। लेकिन आम हालात में ये वो बीमारियां हैं कि जिन बीमारियों से शिफा पाने की बज़ाहिर उम्मीद होती है, तो हर वो बीमारी जिससे बज़ाहिर शिफा पाने की उम्मीद हो तो ये वक्ती मर्ज़ कहलाता है, वक्ती मर्ज़। तो वक्ती मर्ज़ में अगर कोई शख्स मुब्तला है तो वो रोज़ा रखेगा या नहीं रखेगा। शुरू में मैंने ज़िक्र किया ज़ाबते के तौर पर कि वो मर्ज़ काबिल एतबार है रोज़े के बाब में,
कि जिस मर्ज के साथ साथ मरीज़ रोज़ा रखने पर कादिर नहीं है, उसके अंदर इतनी क़ुव्वत और ताकत नहीं है उस मर्ज के साथ कि वो पूरे दिन भूखा और प्यासा रह सके, इसके लिए काफ़ी मुश्किल पैदा करने वाला मामला होगा, तो वो शख्स रोज़ा, या ये कि उस मर्ज के बढ़ जाने का अंदेशा है अगर डॉक्टर के दवाएं नहीं ली गई, एडमिट कर दिए बीमार हो कोई शख्स, एडमिट कर दिए, डॉक्टर दिन में उसे दवाएं दे रहा है, अगर उसकी दवाएं नहीं ली गई या इंजेक्शन दे रहा है, इंजेक्शन नहीं लिया गया तो बीमारी के बढ़ जाने का अंदेशा है, तो दवाएं लेगा, वो दवाएं खाएगा, रोज़ा नहीं रखेगा, इलाज कराएगा, तो उसके साथ साथ रोज़ा रखना उसके लिए मुश्किल बढ़ जाने का अंदेशा है, वो ताकत तो है उसके अंदर, वो रोज़ा रख सकता है, लेकिन ये बीमारी जो उसके अंदर आई हुई है बीमारी के बढ़ने का अंदेशा है, इसलिए उसे इजाज़त है कि वो शख्स रोज़ा न रख कर इलाज के मामले को मुकदम करे, इलाज कर ले, उसे तंदुरुस्ती और सेहत हासिल हो जाए और बाद में इसकी कज़ा कर ले। तो अगर ये शक्ल है तो इजाज़त है शरीयत की तरफ से इफ्तार करने की, रोज़ा छोड़ देने की इजाज़त है। तो ये कितनी शक्लें हो गई, वो मरीज़ पहले मरीज़ की कंडीशन मुतय्यन कर लें, मरीज़ की कंडीशन पहले मुतय्यन कर लें कि कौन से मरीज़ को इजाज़त है रोज़ा रखने या ना रखने की। तो इसमें तीन हालतें आ गई कंडीशन में, एक तो ये कि उसके अंदर इतनी क़ुव्वत है ही नहीं कि उस क़ुव्वत के होते हुए वो मरीज़ रोज़ा रख सके, और अगर रोज़ा रखता है तो उसके लिए बायस मशक्क़त होगा, उसको मशक्क़त में डालने वाली होगी, एक हालत ये हो गई, यानी उसको मशक्क़त में डालने का, मुश्किलात में डालने का रोज़ा ज़रिया और सबब बनेगा, तो इस मर्ज के साथ साथ उसे रोज़ा नहीं रखना है बल्कि वो रोज़ा छोड़ देगा। दूसरी कंडीशन कि मशक्क़त से आगे बढ़ कर के ज़रर के पहुंचने का अंदेशा हो, मशक्क़त से आगे ज़रर के पहुंचने का अंदेशा हो, एक तो यह है कि जिस्मानी एतबार से इंसान अपने जिस्म को इतना थका ले रहा है कि मज़ीद उसकी कमज़ोरियां बढ़ती जा रही हैं और अपनी क़ुव्वतों को ज़ाय कर रहा है मशक्क़त, और ज़रर का मतलब ये है कि इंसान को नुकसान पहुंच रहा है, इंसान को नुकसान में, अपने आप को नुकसान में डाल रहा है। मिसाल के तौर पर डॉक्टर मना करता है कि आपको अगर ज़ख़म है तो पानी उस ज़ख़म पर ना लगे, भाई क्या हुआ अगर आप वज़ू बनाएंगे तो ज़ख़म पर पानी लग गया तो क्या हो जाएगा, ज़ख़म ख़राब हो जाएगा, और नुकसान में पड़ने का अंदेशा है, ज़रर, इसको ज़रर कहा जाता है कि वो बीमारी बिगड़ जाएगी और वो उज़ ख़राब भी हो सकता है, या उस बीमारी के अंदर मज़ीद और क़ुव्वत और गहराई आ सकती है जो इंसान के कुछ चीज़ों को ख़राब कर दे, और तो अगर ज़रर का अंदेशा है जिसकी ये शक्ल अभी मैंने ज़िक्र किया, तो उसके लिए भी इजाज़त है कि वो शख्स रोज़ा ना रखे, मशक्क़त में पड़ने का, ज़रर उसकी ज़िंदगी में आ जाने का। और तीसरी और आखिरी कंडीशन कि इतनी क़ुव्वत तो पा रहा है कि वो रोज़ा रख ले, लेकिन बीमारी उसकी फिर उससे हट नहीं सकती, बीमारी की कंडीशन उसकी वो कम नहीं हो सकती, और शिफा के अवकात उसके पीछे चले जाएंगे। तो अगर बीमारी ऐसी है
कि इंसान अगर भूखा और प्यासा रहता है तो बीमारी की कंडीशन उसकी और ज़्यादा बढ़ सकती है और लंबा खींच सकती है अगर ऐसी कोई शक्ल आ रही है। हालांकि वो रोज़ा रख सकता है लेकिन इस चीज़ का अंदेशा है कि बीमारी और लंबी हो जाए, लंबा वक्त ले। तो ऐसी हालत में भी जैसा कि डॉक्टरों की काबिल एतमाद डॉक्टरों की रिपोर्ट के एतबार से वो हर चीज़ के बारे में अच्छी जानकारी रखते हैं, अगर ऐसी कोई कंडीशन है तो उस हालत में भी रोज़ेदार रोज़ा नहीं रखेगा। मुशक्क़त हो, ज़रर हो, या बीमारी के और बढ़ जाने का या उसके बीमारी के वक्त के बढ़ जाने का अंदेशा हो कि बीमारी और लंबी मुद्दत तक के लिए फैल जाएगी, तो ये मर्ज की कंडीशन हुई। इस मर्ज के साथ साथ वो शख्स रोज़ा नहीं रख सकता, उसको कादिर नहीं कहेंगे, वो शख्स कादिर नहीं है रोज़ा रखने पर, वो छोड़ सकता है उस मर्ज़ की बुनियाद पर। और मरीज़ की दो शक्ल मैंने ज़िक्र किया कि एक मरीज़ जिसका मर्ज़ उसके साथ साथ जुड़ जाए और ज़िंदगी के साथ हो जाए, और दूसरी शक्ल वक्ती तौर पर किसी को बीमारी लग गई और उम्मीद है, गालिब गुमान है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन उसे शिफा देगा, तंदुरुस्ती अता फरमाएगा और वो इंशाल्लाह ठीक हो जाएगा। ऐसे कोई शक्ल अगर है तो जैसा कि अभी थोड़ी देर पहले मैंने इन दोनों के ताल्लुक से, जिसका मर्ज मुस्तमिर हो या जिसका मर्ज वक्ती तौर पर हो, तो दोनों के अलग अलग हालात हैं और अलग अलग हुक्म है और उसकी तफसील आपके सामने जिक्र की जा चुकी है। इसमें इस मसले में एक चीज़ और आ रही है कि मुर्दे और हामिल दूध पिलाने वाली औरतें और हमल से जो औरतें हैं, क्या उनके बारे में ये कहा जाए कि वो रोज़ा रखेंगे या ये कहा जाए कि वो रोज़ा नहीं रखेंगे, वो किस कैटेगरी में जाएंगे? वो औरतें जो हामिला हैं और वो औरतें जो दूध पिला रही हैं बच्चे को, तो उनका हुक्म क्या होगा? देखिए, अभी कुदरत की बात मैंने कही है, अगर इस काम के साथ साथ हमल और रिदायत के काम के साथ वो रोज़ा रखने पर कादिर हैं, जिस्म के अंदर इतनी क़ुव्वत पा रही है कि वो रोज़ा रख लें, जिस्म पर ज़रर नहीं आएगा, बहुत ज़्यादा मशक्क़त में नहीं पड़ेंगे और बच्चे का मामला अगर है तो बच्चे के ऊपर ज़रर नहीं आएगा, यानी अपने नफ्स पर ज़रर और बच्चे के दूध पिलाने वाले का मामला है कि बच्चे पर, और हमल से जो है उसके अपने पेट के अंदर जो हमल है उस बच्चे पर, बच्चे के ऊपर ज़रर नहीं आएगा। तो ऐसी अगर कंडीशन है तो रख सकती है, यानी वो रोज़ा रखने की ताकत अपने जिस्म में पा रही है और किसी के ऊपर कोई ज़रर नहीं, ना तो उसके अपने नफ्स पर, ना ही उस बच्चे के ऊपर जो पेट में है या दूध पी रहा है, उनके ऊपर कोई ज़रर नहीं, वो रोज़ा रख सकती है। और अगर इनमें से कोई शक्ल है कि वो ज़रूरत से ज़्यादा मशक्क़त में पड़ जा रही है या ज़रर उनकी ज़िंदगी में आ जा रहा है या उनके बच्चे के ऊपर ज़रर का अंदेशा, ऐसी कोई कंडीशन अगर है तो रोज़ा छोड़ सकती है, रोज़ा छोड़ सकती है। लेकिन सवाल यह है कि छोड़ देने के बाद क्या वो अदा करेंगी, बाद में अदा करेंगी या कज़ा नहीं करेंगे? हामिल और मुर्दे बाद में कज़ा करेगी, वो औरत की नहीं करेंगे? करेगी।
इस आयत की वजह से, क्योंकि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने क्या कहा, फ़ाइदतुम मिन अय्यामिन उखर, जितने दिन नहीं रखे हैं उतने दिन बाद में कज़ा कर लें। लेकिन हामिल और मुर्दे को किसके साथ जोड़ेंगे? मर्ज़ के साथ। वो मरीज़ तो नहीं लेकिन मरीज़ के दर्जे में है, हामिल और मुर्दे। जैसे मरीज़ मर्ज़ के आने की वजह से उसके अंदर की क़ुव्वत कम हो जाती है और वो कमज़ोर हो जाता है, और उस कमज़ोरी की वजह से वो रोज़ा नहीं रख पाता। यही कंडीशन उस औरत को होती है जो हालत हमल से गुज़र रही हो या बच्चों को दूध पिला रही हो, गोया कि वो भी मरीज़ है। या दूसरे लफ्ज़ों में ये कहें, मरीज़ तो नहीं क्योंकि तंदुरुस्ती अल्हम्दुलिल्लाह, लेकिन मरीज़ के दर्जे में है, मरीज़ के हुक्म में है। तो मरीज़ अगर बाद में कज़ा करना है मरीज़ को, तो ये भी कज़ा करेगा। बाज़ अहले इल्म का कहना है कि कज़ा के साथ साथ उसे एक मिस्कीन को खाना भी खिलाना है, और कुछ लोगों ने इसमें तफसील भी की है, कहा बच्चे की वजह से अगर छोड़ रही हैं तो हुक्म अलग होगा, अपनी वजह से छोड़ रही हैं तो हुक्म अलग होगा। कुछ लोगों ने इस तरह की भी बात कही है। राजह बात यह है कि वो सिर्फ कज़ा करेगी और उसके साथ खाना नहीं खिलाएगी। खाना खिलाने वाली बात बहुत सारे मोतबर अहले इल्म ने भी कहे हैं, लेकिन बज़ाहिर दलाइल को देखने के बाद नहीं लगता कि कज़ा के अलावा भी कुछ उसको करने हैं, सिर्फ कज़ा करना है उसको, सिर्फ कज़ा उसे कर लेने हैं, कहीं कोई कोताही और किसी तरह का कोई मामला उसकी तरफ से नहीं है। ये सब कुदरती चीज़ें हैं कि जिनसे वो गुज़र रही है। तो ये रुख्सत अल्लाह की तरफ से थी और ये हुक्म रब्बे करीम की तरफ से है, छोड़ दो और रख लो। छोड़ने की कंडीशन उसके अपने तरफ से है या उसके बच्चे की तरफ से है, दोनों की इजाज़त है, वो छोड़ सकती है। वो मरीज़ ही जैसी है, क्योंकि यहाँ भी वही सूरत हाल है जो मरीज़ की सूरत हाल है। मरीज़ को बाद में उसकी कज़ा करनी है और उसके साथ कुछ मिस्कीन वगैरह को खाना नहीं खिलाना है। वही सूरत हाल इसको भी है कि ये कज़ा करेगी और उसके साथ किसी मिस्कीन को खाना नहीं खिलाएगी। मिस्कीन को खाना खिलाने वाला मामला सिर्फ एक शक्ल में है, देने की कुदरत नहीं है। कज़ा करने का इम्कान उसकी ज़िंदगी में बज़ाहिर नज़र नहीं आता। नज़र नहीं आता का मतलब ये नहीं कि वो लगातार कर्ज पे कर्ज उसके ऊपर आ रहा है, हर साल का कर्ज, और वो कर्ज को पूरा नहीं कर पा रही है। ये इम्कान से मुराद नहीं है कि भी पिछले साल भी इसकी वजह से छोड़ दिया, मिसाल के तौर पर हमल की वजह से छोड़ दिया, आने वाले साल में रज़ात की वजह से छोड़ दिया, उसके बाद वाले साल में किसी और वजह से छोड़ दिया। उसकी ज़िंदगी में कुछ ना कुछ मसला आता रहा और वो हर साल छोड़ती रही। तो अगर किसी की ये शक्ल हो तो क्या वो कज़ा के साथ साथ कफ़ारा भी देगी? कफ़ारे की बात ये रब्बे करीम की तरफ से नहीं है, ना ही नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ से है। ये अहले इल्म का इज्तिहाद है, और वो इज्तिहाद ज़्यादा करीब है जो मरीज़ या बूढ़े मर्द और बूढ़ी औरतों के ऊपर अगर कयास किया जाए तो वो ज़्यादा करीन कयास है, कि जो बाद में कज़ा किसी भी हाल में कर सकते हैं वो सिर्फ कज़ा करेंगे, और जो कज़ा करने की ताकत अपने अंदर नहीं पा रहे हैं कमज़ोरी की वजह से, तो वो लोग कज़ा नहीं करेंगे बल्कि हर रोज़ के बदले में एक मिस्कीन को खाना खिला देंगे।
لیکن اگر تھوڑی سی مشقت کے ساتھ ساتھ یہ عورتیں جو حامل اور مردے ہیں اگر رمضان کا روزہ رکھ لیتی ہیں تو ان کا روزہ صحیح ہے, ایسا نہیں کہ ان کا روزہ صحیح نہیں ہوگا. تھوڑی بہت مشقت آتی ہے لیکن اتنی نہیں کہ ان کی برداشت کے باہر ہو یا کوئی ضرر ان کی زندگی میں آ رہا ہو. تھوڑی بہت مشقت کے ساتھ میں اگر وہ روزہ رکھنے پر قادر ہیں اور رکھ لے رہی ہیں تو ان کا روزہ صحیح ہے, روزے میں کوئی کمی نہیں ہوگی. چار شرطیں ہوں گی, اسلام, عقل, بلوغ اور قدرت. یہ چار شرطیں ہوئیں. ایک مسئلہ آگے بڑھنے سے پہلے لوگوں کے بیچ میں آتا ہے کہ وہ انسان جو کسی عذر کی وجہ سے, جیسے مذکورہ عذر, چاہے سفر کا عذر ہو یا مرض کا عذر ہو, جس عذر کو شرعی عذر ہم کہتے ہیں, عذر کی وجہ سے اگر کوئی شخص روزہ نہیں رکھ سکا اور بعد میں اس کی قضا اس نے نہیں کیا, بعد میں اس کی قضا اس نے نہیں کیا اور دنیا سے چلا گیا, وفات پا گیا, تو اس کے ان روزوں کا کیا ہوگا؟ جیسے وہ شخص جو صحت یابی کی امید میں ہے اور مر گیا. اور مسافر, مسافر بھی نہیں رکھا بعد میں اور دنیا سے چلا گیا, کیا ہوگا اس کا, اس کے روزے کا کیا ہوگا؟ یعنی تین دن, چار دن, پانچ دن, ایک ہفتہ, دس دن, کچھ ایام اس کے روزے کے رہ گئے اور روزہ نہیں رکھ سکا بیماری کی وجہ سے یا سفر کی وجہ سے. بعد میں اس کا ارادہ تھا رکھوں گا انشاءاللہ. حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا کب روزہ رکھتی تھیں؟ جو رمضان کے چھوٹ جاتے تھے, وہ پورے سال تقریباً گزر جاتے, جب شعبان کا مہینہ آتا رمضان سے پہلے تو اس مہینے میں اکثر وہ روزہ رکھتی تھی, قضا کرتی تھی. کہتی تھی نبی اکریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وجہ سے میں روزہ کی قضا نہیں کر پاتی تھی سال بھر, تو پھر میں وہ جا کر کے شعبان میں. اس کا مطلب یہ ہے کہ روزہ جس کے ذمے ہے اگر وہ شوال میں ٹھیک ٹھاک ہو گیا, حالت اس کی صحیح ہے اور اس نے شوال میں نہیں رکھا, پھر ذی قعدہ آیا اس میں بھی نہیں رکھا, اس میں بھی ٹھیک ہے, ذی الحجہ میں بھی نہیں رکھا اور گزرتے گئے یہاں تک کہ شعبان آ گیا, اس کا مطلب یہ ہے کہ آنے والے رمضان سے پہلے پہلے اسے اس کی قضا کر لینی چاہیے. یہ اس کا وقت ہے, یہ اس کا وقت ہے. لیکن یہ جو وقت ہے جس کے قضا کا بتایا گیا ہے, یہ وقت پورا ہونے سے پہلے ہی وہ دنیا سے چلا گیا, یعنی آنے والے رمضان سے پہلے ہی دنیا سے چلا گیا, تو اس کے چھوٹے ہوئے روزوں کا کیا ہوگا؟ ایسا لوگ سوچتے ہیں نا کہ بھائی وہ فلاں آدمی کا انتقال ہو گیا, اس کے تو اتنے روزے بھی قرض تھے اور اس وجہ سے اس کا چھوٹا ہوا تھا, اب اس کا کیا ہوگا؟ ایسا لوگ پوچھتے ہیں کیا کریں گے ان روزوں کا. اس تعلق سے ایک ضابطہ ذہن میں رکھنے کی ہے, اگر وہ ذہن نشین کرتے ہیں تو معاملہ سمجھنے میں آسان رہے گا. رمضان کا مہینہ ختم ہونے کے بعد, رمضان کا مہینہ ختم ہو جانے کے بعد کتنے دن اس کے روزے چھوٹے ہوئے ہیں, اتنے دن اسے نہیں مل سکے جتنا دن اس کا چھوٹا ہوا تھا رمضان کا, اتنے دن اسے رمضان کے بعد نہیں مل سکے اور دنیا سے چلا گیا. مثال کے طور پر عید کے دن کسی کا انتقال ہو گیا, رمضان تو ختم ہو گیا, عید کے دن روزہ رکھ سکتے نہیں سکتے نا, تو اسے اتنی فرصت نہیں ملی کہ وہ روزہ کی قضا کر سکے. تو اسے قضا کرنے کی ضرورت نہیں ہے, جو قرض اس کے ذمے ہے وہ قرض اللہ رب العالمین معاف کر دے گا, کیونکہ رب کریم نے کہا لا یکلف اللہ نفسا
इल्ला वसाह, ये इंसान के बस में था ही नहीं कि उसके वो कज़ा कर ले। तो जो बस में नहीं अल्लाह रब्बुल आलमीन के यहाँ उसकी पकड़ ही नहीं है, उसका हुक्म ही यही है जो तुम्हारे बस में हो उसको कर लो, और जो बस के ऊपर है वो फ़र्ज़ में नहीं है। इजाज़त की वजह से हमने रोज़ा छोड़ा, ढिठाई हमने नहीं किया, इजाज़त थी इसलिए हमने छोड़ दिया। अब उसकी कज़ा का जब मौका आया तो मौका ही नहीं मिला, वक्त ही नहीं मिला इतना। तो जब उसे वक्त ही नहीं मिला तो कज़ा कब करेगा? वो चीज़ माफ़ है। लेकिन अगर चार दिन उसने रोज़ा छोड़ा था, ईद के बाद गिन करके चार दिन वो ज़िंदा रहा और ठीक ठाक रहा, रोज़ा रख सकता था, पाँचवें दिन उसका इंतकाल हुआ, ये फ़र्ज़ मैं मानना हो, ज़रूरी नहीं है ऐसे ही हो, कि मान ले चार दिन उसका रोज़ा छूटा हुआ था और चार दिन वो ठीक ठाक रहा एकदम नॉर्मल उसकी ज़िंदगी, लेकिन इजाज़त है शरीयत की तरफ से कि आप शव्वाल में रखो, उसके बाद के महीने में रखो, शाबान तक किसी भी महीने में रखो, कोई मसला नहीं है। तो वो भी सारे लोगों की तरह से कि चलो बाद में रख लेंगे, चार दिन उसने ऐसे ही गुजार दिया, पाँचवें दिन मर गया, पाँचवें दिन उसका इंतकाल हो गया, तो अब उसकी तरफ से कज़ा होनी चाहिए। साम अनहु वलीहु मम्मा तवालेही सियाम साम अनहु वलीहु, अगर कोई शख्स मर जाए और उसके ऊपर रोज़ा हो यानी फरीज़ा वो अदा ना कर सका हो, तो उसके औलिया को चाहिए, करीबी लोगों को चाहिए, घर वालों को चाहिए कि वो उसकी तरफ से वो रोज़ा कज़ा कर दें। तो पहले जो मिसाल मैंने दिया, अगर वो कंडीशन है तो ये हदीस उसके ऊपर सादिक नहीं आएगी, सामान हो लियो हो, जो पहले मैंने मिसाल दिया कि उसको इतना मौका नहीं मिला, इतना वक्त उसको नहीं मिल सका कि वो उनकी कज़ा करता, चुनाचे उसके ऊपर कोई ऐसी चीज़ नहीं है कि जिसके कज़ा की ज़रूरत हो। लेकिन अगर कंडीशन ये है कि उसे उतने दिन मिले दुनिया में सेहत के साथ तंदुरुस्ती के साथ, रोज़ा रखने की जो अहलियत है वो सारी चीज़ें उसके पास मौजूद थी, फिर भी वो उसकी कज़ा नहीं किया, ये कोताही है, ये तकसीर है, कोताही है, फ़राइज़ के अदायगी के रास्ते में ये कोताही है। जितना जल्द मुमकिन हो सके कर्ज अदा करनी चाहिए, जो कर्ज है उसका अदा करना फ़र्ज़ है, तो ये कर्ज़ था हमारे ज़िम्मे, अदा करना ज़रूरी था, लेकिन शरीयत ने हमें गुंजाइश दे रखी है कि आप इस बीच में कभी भी अदा कर लें, और अगर हम किसी वजह से नहीं अदा कर सके तो उसके अदा करने का एक और रास्ता शरीयत ने दिया हुआ है कि आपके औलिया आपकी तरफ से कर लें, क्योंकि आप वो नहीं है जिसको जानबूझ करके कहें कि गुनाह का रास्ता अपनाया हो, ढिठाई किया हो रोज़ा रखने में, बल्कि इस शख्स को जो वक्त मिला तो उतने अय्याम मिले जितने अय्याम की वो कज़ा कर सकता था, लेकिन वो सोच रहा है कि हमारे पास वक्त मुवस्सा है, लंबा वक्त है हमारे पास, हम कभी भी कर सकते हैं, लेकिन इससे पहले कि वो उन्हें अदा करता वो दुनिया से चला गया। तो अब उसके औलिया को चाहिए कि ये जो कोताही उसकी ज़िंदगी में पाई गई है, इस कोताही की भरपाई वो कर लें, ये कोताही है उस शख्स की तरफ से, कोताही है, इस कोताही की भरपाई कौन करेगा? वली, घर के औलिया, कोई भी कर सकते, उसके औलाद भी कर सकते हैं, उसके माँ बाप भी कर सकते हैं, भाई बहन भी कर सकते हैं, रिश्तेदार भी कर सकते हैं, कोई भी कर सकता है, अगर औरत है तो मर्द कर सकता है, मर्द है तो औरत कर सकता, कोई भी कर सकते हैं।